हम लोग अभी नए कंटेंट क्रिएटर्स हैं। हमारे रील्स पे अभी कम लाइक्स आते हैं। हमारे पास अभी लाखों फॉलोअर्स नहीं है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हमारे सपने छोटे हैं। हर एक रील के पीछे हमारी पूरी मेहनत होती है। हम सोचते हैं, प्लान करते हैं, बहुत समय लगाकर एडिट करते हैं और फिर पूरे दिल से उसे पोस्ट करते हैं। और जब लोग उसे इग्नोर कर देते हैं, न लाइक करते हैं, न शेयर करते हैं, सच बताऊं, दिल टूट जाता है। लेकिन हाँ, एक चीज पक्की है, हमारे भी सपने हैं और हम अपनी मेहनत से उन्हें जरूर पूरा करेंगे।